सामान आप देख। भैया क्या वन फूल का नाम लेते हो गेट बॉक्स और दुकान में जाकर बात करा दी। ये मेन रोड है नहीं, गेट गिरा ममता। ये है वर्लपूल का गेयर बॉक्स, पूरी तरह से प्ले हो गया इसका। इसकी वजह से आवाज आ रहा है और वॉश नहीं हो रहा है। डेढ़ तक 2 तक लगे। ये गिर दे चल रे। ये बात चलेगा, आवाज नहीं आ रहा है ना अभी। नहीं बिना तो फ्लो हां भी सही चल रहे ना। हां मैं ये कपड़े चला रही हूं, जला के गिर दी उरे। एक मिनट। बराबर है ना अभी? ठीक है, ओके। ये वर्लपूल का सेमी वॉशिंग मशीन, इसका गियर बॉक्स हमने चेंज किया। गियर बॉक्स ख़राब होने की वजह से इसमें आवाज़ आ रहा था और लोड भी नहीं ले रहा था। हमने चेंज किया है, मशीन चालू हो गया। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू।